तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ईश्वर सिन्हा और आप देख रहे हैं ब्लॉगर एक्सपर्ट्स यूट्यूब चैनल। आज वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। बड़ी खबर सामने निकल कर आ चुकी है। पहले आपके अपने यूट्यूब चैनल पर ये अपडेट आ रही है तो सपोर्ट अपना बना रखिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए। क्वेरी सजेशन है कमेंट करके जरूर बताइए। बात कर लेते हैं आज हुआ तो आज सुबह 11:20 पर गोमती नगर एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर आई। उसी में दो कोचेस लग के आए थे साथ में, जिसमें एक था इंस्पेक्शन कैरेज और एक था ART स्पेशल टीम का कैरेज। तो आज हमारे काफ़ी सारे रेल रिपोर्टर्स ने कवरेज किया है, सबका मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। लखीमपुर रेलवे स्टेशन से वंश जायसवाल भाई ने कवरेज किया, लखीमपुर रेलवे स्टेशन से गोला आउटर की तरफ हमारे रेल रिपोर्टर हर्षित भाई ने कवरेज किया, साथ ही साथ गोला से हमारे रेल रिपोर्टर उत्कर्ष भाई ने कवरेज किया और साथ ही साथ मैलानी जंक्शन से हमारे रेल रिपोर्टर शिवन भाई ने कवरेज की। तो सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बिना देरी करे हुए। जैसा कि पता है कल होने वाला है DRMM का इंस्पेक्शन, तो उससे पहले आज काफ़ी ज़्यादा जोरों शोरों पर तैयारियाँ चल रही हैं। कल शाम को गोला रेलवे स्टेशन पर काफ़ी बम्पर तरीके से एकदम तेज़ तैयार तरीके से हो गया, तैयारियों का सिलसिला शुरू हो गया था। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को बिना देरी करे हुए। सपोर्ट बना रखिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़्यादा कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। थैंक यू। सो फ्रेंड्स, बताते चलें लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर आने वाली 15,009 गोमती नगर एक्सप्रेस जैसा कि सामने आप देख सकते हैं आ चुकी है, अराइव कर चुकी है और इसमें लगे हुए हैं कुछ इंस्पेक्शन कार्स। एक लगा हुआ है इंस्पेक्शन कैरेज और एक लगा हुआ है एक्सीडेंट रिलीफ टीम स्पेशल कैरेज। अब शहर लखीमपुर से मैलानी के बीच में और देखते हैं क्या क्या खबरें सामने निकल कर आ रही हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है गोला क्रॉसिंग का हाल और यहाँ पर देख सकते हैं पूरी रफ्तार पकड़ती हुई हमारी स्पेशल ट्रेन जो कि जा रही है मैलानी जंक्शन तक निरीक्षण करने के लिए। देख सकते हैं धीरे धीरे रफ्तार में आ रही है और यहाँ से अब इसने डायरेक्टली यहाँ से सीधे गोला को स्किप करते हुए सीधे मैलानी जंक्शन तक हम पहुँचेंगे, फिर वहाँ से रिटर्निंग करेंगे। दोनों ही कवरेज आज की इस वीडियो में है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो फ्रेंड्स, सामने देख सकते हैं ये है प्लेटफॉर्म नंबर 2 मैलानी जंक्शन का हाल। यहाँ पर हमारी इंस्पेक्शन कैरेज स्पेशल ट्रेन आ चुकी है, पहुँच चुकी है और अब यहाँ पर इंस्पेक्शन कैरेज को यहाँ पर छोड़ दिया जाएगा, डिकपल कर दिया जाएगा और हमारी जो लोको है वो वापस लखीमपुर की तरफ आएगा। चलिए अब देखते हैं गोला रेलवे स्टेशन से पूरा हाल चाल इस इंस्पेक्शन का। सो फ्रेंड्स, सामने देख सकते हैं ये है गोला रेलवे स्टेशन का हाल। सामने लखीमपुर की साइड में क्रॉसिंग बंद कर दी गई है, लेकिन और पीछे लोको भी आ रहा है, लेकिन सवाल ये है कि यहाँ पर सिग्नल अभी नहीं दिया गया है। मेन लाइन पर ग्रीन सिग्नल के बजाय रेड सिग्नल है और पीछे लोकोमोटिव भी सामने से आ रहा है। काफ़ी लोग भी यहाँ पर हमें नज़र आए, देखने को मिले, जो उनके अंदर एक्साइटमेंट था आज इंस्पेक्शन कार को देखने के लिए। तो सामने देख सकते हैं धीरे धीरे लोकोमोटिव आ रहा है क्योंकि उसको यहाँ पर सिग्नल नहीं दिया गया है। क्योंकि रीज़न ये था, यहाँ पर कुछ कॉशंस दिए गए हैं लोको पायलट सर को। स्टेशन पे आने के बाद उन्होंने अपने लोको को रोक दिया और उसके बाद यहाँ पर कॉशंस दिए गए। फिर उसके बाद धीरे धीरे यहाँ से रवाना हुआ लोको लखीमपुर की दिशा में। देखते हैं, आपको पूरा व्यू दिखाते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, सपोर्ट अपना बनाए रखिए। और अगर आप सब भी हमें अगर ऐसी वीडियोस भेजना चाहते हैं तो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, लगातार सपोर्ट अपना बनाए रखिए और हमें वीडियोज़ भेजते रहिए। तो ये देखिए मेन लाइन पर धीरे धीरे लोकोमोटिव आता हुआ और अब यहाँ पर इनको दिए जाएंगे, जो हमारे लोको पायलट सर हैं उनको दिए जाएंगे कुछ कॉशंस। उसके बाद यहाँ से सिग्नल देकर रवाना किया जाएगा ये लोकोमोटिव लखीमपुर की दिशा में। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि यहाँ पर देख सकते हैं सामने एक स्टेशन स्टाफ के मेंबर हैं जो कि आ चुके हैं सामने और वो कुछ देंगे लोको पायलट को कुछ कॉशंस। देखते रहिएगा और लोगों में काफ़ी ज़्यादा उत्साह है आज इस को देखकर। काफ़ी लोग यहाँ पर आए और ट्रेन का हॉर्न सुनकर लोग काफ़ी सारे यहाँ पर आए। आप देखिए धीरे धीरे लोको यहाँ से निकलना शुरू हो चुका है, लखीमपुर की दिशा में रवाना होगा और अब यहाँ पर सिग्नल इसको दे दिया गया है। वार्तालाप चल रही है और तमाम आम जनता भी यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि सबके अंदर अब उत्साह भी है और एक आक्रोश भी है कि जल्द से ट्रेन संचालन शुरू हो और उनको एक नई सौगात मिले, बड़ी सौगात मिले और उनका सफ़र आसान हो। तो इसी सबको मद्देनज़र रखते हुए कल 3 फरवरी को होने वाला है DRMM का इंस्पेक्शन। कल होने वाले इंस्पेक्शन की आप सब हमें कवरेज भेजना चाहते हैं, वीडियोस भेजना चाहते हैं तो नंबर आपको स्क्रीन पर लगातार दिख रहा है। सपोर्ट बनाए रखिए, नंबर पर हमसे कांटेक्ट करें और हमें ज़रूर अपडेट्स की वीडियोस भेजें। चलिए फाइनली लोकोमोटिव लखीमपुर की दिशा में गोला गोकर्णनाथ रेलवे स्टेशन से धीरे धीरे निकलता हुआ रवाना किया गया। अब सिग्नल फाइनली इसको दिया गया कुछ कॉशंस देने के बाद। देखते रहिए। अब सवाल ये उठता है, इसमें मैलानी जंक्शन पर 2 कैरेज गई थी, 2 कोचेस गए थे साथ में। एक था ART स्पेशल कैरेज और एक था इंस्पेक्शन कार। दोनों ही कैरेज को वहाँ पर छोड़ दिया गया है, वहाँ पर डिकपल कर दिया गया है और खाली लोको लखीमपुर की दिशा में आया है। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये एक बार फिर से लोको जाएगा और दोनों कैरेज को लेकर आएगा, तब यहाँ गोमती नगर एक्सप्रेस में लगेगा।
सो फ्रेंड्स बताते चलें, ये जो इंस्पेक्शन कैरेज लोगों के साथ मैलानी जंक्शन पहुंची और वहां पर इसको डिकपल किया गया, ये किया गया है कल डीआरएमएम के इंस्पेक्शन से रिलेटेड। आज कोई भी इंस्पेक्शन नहीं हुआ है, कल होगा, कल डीआरएमएम का इंस्पेक्शन होगा, इसीलिए ये पूरा कोच वहाँ पर खड़ा किया गया है। जहाँ तक मेरी संभवतः उम्मीदें मेरी यही कह रही हैं, मुझे यही लग रहा है कि कल के डीआरएमएम के इंस्पेक्शन के लिए ये पूरी व्यवस्था तैयारी शुरू कर दी गई है।